नी एडजस्टमेंट टेक्निक। ठीक है, सबसे पहले आपका पोजीशन याद रखो। जो पैर है, जैसे राइट पैर है तो आपका भी राइट होना चाहिए। अगर लेफ्ट लेग है तो लेफ्ट होना चाहिए। ठीक है, अभी अपने को सबसे पहले पटेला देखना है, पटेला स्टीफ है या नहीं है। नी एडजस्टमेंट से पहले सबसे पहला चीज पटेला चेक करो, पटेला फ्री है कि नहीं। ठीक है, देन फ्री करना। ठीक है, अब उसके बाद एक्सरे में देखो कि इनर साइड में प्रॉब्लम है या आउटर साइड में प्रॉब्लम है। अगर इनर साइड में प्रॉब्लम है तो हाथ को इस तरह से, ये हाथ सीधा हाथ है, इसको डाउन साइड में करके इस तरह से, ये जो हिस्सा है ये उस पर्टिकुलर पेन साइड में आना चाहिए। इस तरह से ये स्लोप दिख रहा है यहाँ पे, ये स्लोप पे हाथ आएगा और ये नीचे से इसको स्टेबलाइज किया हमने इस पोर्शन को। अब इससे हमको हल्का सा पुश करना है, 1 2 3 4 5। ठीक है, वन मोर टाइम, या डाउनवर्ड्स, नॉट रोटेटिंग। जस्ट हाथ को नीचे रखना है, ये जो स्लोप दिख रहा है ये स्लोप में हाथ आएगा और सिर्फ इसको पुश करना है, 1 2 3 4 5। ठीक है, सेम कंडीशन आउटर साइड के लिए। ठीक है, 1 2 3 4 5। ठीक है, ये हाथ इधर आएगा, ये हाथ इधर जाएगा। डिवर्स एडजस्टमेंट टेक्निक हमने देखा था ना, डाइवर्स करना है, सेम वही चीज है। 1 2 3 4, ये आउटर, ये इनर, 1 2 3 4, ये हो गया। अब उसके बाद काउंट ज्यादा भी कर सकते हैं। हाँ, काउंट डिपेंड ऑन पेशेंट। दर्द हुआ तो पेशेंट को ये करते हुए दर्द हुआ तो उसको छोड़ो, फिर हल्का सा मसाज दो और फिर वापस करो। सर प्रेशर अपने राइट हैंड से ही लगाएं, शोल्डर साइड दोनों टाइम शोल्डर का यूज करना है। हाथ का नहीं आपने राइट हैंड से ही किया ना। नहीं, इसमें तो आउटर साइड में लेफ्ट से किया, इनर साइड में राइट से किया। यही अगर हम इस साइड बैठेंगे तो इनर साइड लेफ्ट से करेंगे, आउटर साइड राइट से करेंगे। ठीक है, ये हो गया। अब इसके बाद आपको ये जो स्लोप है यहाँ पे घुटने का, वो मॉडल लेके आना मुझे। नी मॉडल है ना, ठीक है। देखिए, जब भी आपको एक करना है, जैसे ये नहीं है तो आपका जो हाथ है ये आपको कर्व शेप दिख रहा है ना यहाँ पे, ये यहाँ पे रखना और इसको यहाँ पे 1, देखो ये दिख रहा है, सही जा सेम बाहर से टीबिया